छोटे से गांव में एक मुर्गी अपने प्यारे से बच्चे के साथ रहती थी। मुर्गी का बच्चा अपने घर की हालत देखकर उदास हो जाता था। चाह कैसी है? बच्चा बोला, अम्मी, मैं बड़ा होकर आपको रानी की तरह रखूंगा। उस दिन से बच्चे ने मेहनत करने का फैसला कर लिया। वो रोज खेतों में दाना चुनता और मेहनत से काम करता। थी वो सबकी मदद करता, इसलिए सब उसे प्यार करने लगे। धीरे धीरे बच्चा होशियार और स्ट्रॉन्ग बन गया। उसने अपनी माँ के लिए एक प्यारा सा घर बना दिया। आज मैं सच में रानी जैसे रह रही हूँ। मैं बुनकरित सुन रही। मेहनत और प्यार से हर सपना पूरा होता है। Subscribe channel, like and share. एक हरा भरा जंगल था जहाँ एक शरारती बंदर और एक प्यारी सी बिल्ली रहते थे। दोनों अलग थे, लेकिन फिर भी उनकी शादी हो गई। पूरा जंगल खुशी से झूम उठा। शादी के बाद छोटी की बात छोटे बातों पर दोनों की नोक झोंक शुरू हो गई। धीरे धीरे बात इतनी बढ़ गई कि दोनों में फुल लड़ाई हो गई। जंगल के सारे जानवर ये तमाशा देखकर हैरान रह गए। तब एक बुद्धा और समझदार हाथी वहाँ आया और प्यार से बोला, लड़ाई से कुछ नहीं मिलता, प्यार और समझ से हर रिश्ता मजबूत बनता है। चलो, दोनों को अपनी गलती समझ आई और उन्होंने एक दूसरे से माफी मांग ली। तब से बंदर और बिल्ली प्यार से रहने लगे और जंगल फिर से खुश हो गया। बच्चों, याद रखो, बात करने से प्रॉब्लम सॉल्व होती है और प्यार से हर लड़ाई खत्म होती है। सब्सक्राइब चैनल, लाइक एंड शेयर। एक प्यारे से गांव में एक मुर्गी और उसका नाना सा बच्चा रहता था। मुर्गी का बच्चा सपने देखता था कि वो मेहनत करके खूब पैसे कमाएगा। वो रोज सुबह जल्दी उठा और छोटे छोटे काम करना शुरू करता। अंडे बेचकर वो थोड़े थोड़े पैसे जमा करता। धीरे धीरे उसकी मेहनत रंग लाने लगी। अब मुर्गी का बच्चा अपनी छोटी सी दुकान चलाने लगा। उसने सीख लिया था, मेहनत करने से ही सपने पूरे होते हैं। बच्चों, जो मेहनत करता है वही आगे बढ़ता है। सब्सक्राइब चैनल, लाइक एंड शेयर। एक प्यारी सी सुबह थी गांव के फार्म में, जहां एक माँ मुर्गी अपने चूजों के साथ रहती थी। माँ मुर्गी अपने पंख फैलाकर अपने चूजों को हमेशा सुरक्षा देती थी। जब बारिश आती, माँ मुर्गी सबको अपने पास बुला लेती। परिवार साथ हो तो हर मुश्किल के बाद खुशी जरूर आती है। चूजे भी एक दूसरे की मदद करते, क्योंकि परिवार में सब एक साथ होते हैं। बच्चों, परिवार का प्यार सबसे बड़ी ताकत होता है। हमेशा प्यार से रहो और एक दूसरे का ख्याल रखो। बाय बाय बच्चों। परिवार से प्यार करना कभी मत भूलना। सब्सक्राइब चैनल, लाइक एंड शेयर। ये है चिकू, छोटे पर बड़े सपने। काश मैं भी इतना ऊपर उठ पाता। चीकू के पर तो बहुत छोटे हैं। रोज थोड़ी सी मेहनत, रोज थोड़ी सी हिम्मत। छोटे पर बड़ा दिल। पर छोटे हो या बड़े, दिल से बड़ा कोई नहीं। स्मेल सीखा, चिकू ने सीखा। सब्सक्राइब चैनल, लाइक एंड शेयर। अरे बाबा, देख के नहीं चल सकते क्या? अरे तू भी तो रॉकेट जैसे भाग रहा था।
गिद्दू भाई, मेरा पेट गिटार बचा ना था। चलो कुछ खाने का जुगाड़ कर। वाव, फल देखा, आज तो पार्टी होगी। पर ऊपर कौन चढ़ेगा? यू, लंबू तू टावर बन जा। पर मैं हिलूंगा नहीं। आई, फल या हेलमेट? गिर गए पर फल मिल गया। दोस्ती हो तो ऐसी। नेक्स्ट टाइम और बड़ा प्लान बनाएंगे। हाँ में हाँ मिलाता है। कल और मस्ती करेंगे पर हेलमेट पहन के। लंबू और गिद्दू, दोस्ती और मस्ती के किंग। किड्स हंगामा चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। एक सुंदर राजा, वहाँ एक अच्छे और प्यारे राजा रहते थे। उनके पास एक बड़ा सा महल था। राजा की 4 प्यारी बेटियां और एक छोटा सा बेटा था। सब बच्चे राजा की जान थे। स्मार्ट थी, जोया सबसे ज्यादा काइंड थी, सना पेंटिंग करती थी, नूर हमेशा हंसती रहती थी और छोटा यहाँ सबका प्यारा था। राजा रोज अपने बच्चों को सिखाते मिलजुल कर रहना और एक दूसरे की मदद करना। एक दिन राज्य में तेज बारिश हुई, बगीचे में पानी भर गया और सब परेशान हो गए। तब सब बच्चों ने मिलकर काम करना शुरू किया। कोई प्लान बना रहा था, कोई मदद कर रहा था। थोड़ी देर में सब ठीक हो गया। राजा अपने बच्चों से बहुत खुश हुए। हाँ हो, राजा बोले, तुम सब मेरे 5 सितारे हो, मुझे तुम पर बहुत गर्व है। बच्चों, याद रखो, मिलजुल कर काम करने से हर मुश्किल आसान हो जाती है। सब बहनें अलग अलग काम करती और सत्तू भाई सबका प्यारा हेल्पर था। एक दिन जंगल में मेला लगा, पर जंगल थोड़ा सा खतरनाक था। ठीक, सत्तू भाई ने कहा, मैं हूँ ना, डरने की कोई बात नहीं। अचानक एक बहन खो गई, सब डर गए। सत्तू भाई ने अकल और हिम्मत से अपनी बहन ढूंढ ली। सबने मिलकर खुशी मनाई और एक दूसरे को गले लगाया। प्यार और एकता से हर मुश्किल आसान हो जाती है। बच्चों, किड्स हंगामा चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करिए। आलू की शादी टमाटर से धूम मची है बाजार में। सारे बाराती आए रे सब्जियों के ही परिवार में। प्याज मामा ढोल बजाए, लहसुन चाचा नाच दिखाए, गजर रानी लाल दुपट्टा, मूली बोली वाह क्या जोड़ा। आलू की शादी टमाटर से हंस रहे हैं सब एक साथ रे। भिंडी बैंगन ताली बजाए, मस्ती छाई पूरे गांव में। फूल गोभी बनी दुल्हन की सहेली, पत्ता गोभी बोले शादी है रंजीली। शिमला मिर्च है डीजे भाई, खीरा बोला ठंडक लाई। करेला थोड़ा मुंह बनाए, कद्दू हंस के उसको मनाए। शादी में सब खुश रहना, ये सब्जियों का कहना। आलू की शादी टमाटर से सब्जी सब्जी गाना रे। बच्चे बोले जोर से मिलके, वेजिटेबल पार्टी सुपर रे। एक हरा भरा जंगल था जहाँ सब जानवर खुशी से रहते थे। उस जंगल में रहता था एक प्यारा सा बंदर जिसका नाम था गोलू। बंदर गोलू बहुत शरारती था, लेकिन दिल का बहुत अच्छा था। एक दिन गोलू जंगल में खेल रहा था, तब उसे एक चमकदार बलून दिखा। बलून ने कहा, मैं हूँ जादुई बलून। गोलू ने जैसे ही बलून को पकड़ा, वो आसमान में उड़ने लगा। सबसे पहले गोलू पहुंच गया चॉकलेट पहाड़ पर। हर चीज़ चॉकलेट की थी। गोलू खुशी से बोला, वाओ, मज़ा आ गया। फिर बलून गोलू को ले गया। हंसते हुए फूलों के गार्डन में फूल हंस रहे थे और गोलू भी हंस हंस के लौट पौट हो गया। उसके बाद गोलू पहुंचा गाने वाले तालाब के पास। पानी गा रहा था।
मछलियाँ डांस कर रही थी। तब बलून ने धीरे से कहा, गोलू अब घर चलने का टाइम आ गया। गोलू वापस अपने जंगल आ गया। बलून हवा बनकर उठ गया। गोलू मुस्कुराया और बोला, सबसे बड़ी मैजिक दोस्ती और खुशी होती है। जंगल के सब जानवर ताली बजाने लगे और सब खुशी खुशी रहने लगे। एक हरा भरा जंगल था जहाँ सब जानवर खुशी से रहते थे। उस जंगल में रहता था एक प्यारा सा बंदर जिसका नाम था गोलू। बंदर गोलू बहुत शरारती था लेकिन दिल का बहुत अच्छा था। एक दिन गोलू जंगल में खेल रहा था, तब उसे एक चमकदार बलून दिखा। बलून ने कहा, मैं हूँ जादुई बलून। गोलू ने जैसे ही बलून को पकड़ा, वो आसमान में उड़ने लगा। सबसे पहले गोलू पहुंच गया। चॉकलेट पहाड़ पर हर चीज़ चॉकलेट की थी। गोलू खुशी से बोला, वाओ, मज़ा आ गया। फिर बलून गोलू को ले गया। हंसते हुए फूलों के गार्डन में फूल हंस रहे थे और गोलू भी हंस हंस के लौटपौट हो गया। उसके बाद गोलू पहुंचा गाने वाले तालाब के पास। पानी गा रहा था, मछलियाँ डांस कर रही थी। तब बलून ने धीरे से कहा, गोलू अब घर चलने का टाइम आ गया। गोलू वापस अपने जंगल आ गया। बलून हवा बनकर उठ गया। गोलू मुस्कुराया और बोला, सबसे बड़ी मैजिक दोस्ती और खुशी होती है। जंगल के सब जानवर ताली बजाने लगे और सब खुशी खुशी रहने लगे। एक हरा भरा जंगल था जहाँ सब जानवर खुशी से रहते थे। उस जंगल में चिंटू खरगोश रहता था जो बहुत तेज़ और थोड़ा सा घमंडी था। वहीं भोलू कछुआ भी रहता था जो धीरे चलता था पर बहुत समझदार था। एक दिन चिंटू बोला, मैं जंगल का सबसे फास्ट जानवर हूँ। भोलू मुस्कुराया और बोला, धीरे चलना कमज़ोरी नहीं होती। फिर दोनों ने रेस लगाने का फैसला किया। रेस शुरू हुई और सब जानवर ज़ोर ज़ोर से ताली बजाने लगे। चिंटू तेज़ी से आगे निकल गया और सोचा, थोड़ा आराम कर लेता हूँ। वो पेड़ के नीचे सो गया और गहरी नींद में चला गया। भोलू बिना रुके धीरे धीरे आगे बढ़ता रहा। थोड़ी देर में भोलू फिनिश लाइन के बिल्कुल पास पहुँच गया। चिंटू उठा तो देखा भोलू जीत चुका था। चिंटू को अपनी गलती समझ आ गई और उसने माफ़ी मांगी। भोलू मुस्कुराया और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि धीरे और मेहनत से काम करने वाले हमेशा जीतते हैं। हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग और गुड वाइब्स। हर दिन एक नया गिफ्ट होता है, इसलिए हमेशा मुस्कुराते रहो। मम्मी और पापा हमसे बहुत प्यार करते हैं। उनकी बात सुनना हमें अच्छा और स्ट्रांग बनाता है। टीचर्स हमें नई चीज़ें सिखाते हैं, उनका रिस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों के साथ मिल बांध कर खेलो, सबके साथ प्यार से रहो और कभी झगड़ा मत करो। अगर कोई उदास हो तो उसकी मदद करो। एक छोटी सी स्माइल भी किसी का दिन बना सकती है। सच बोलो, अच्छे काम करो क्योंकि ये जब हम अच्छा करते हैं तब हम बन जाते हैं सुपर हीरो। तो बच्चों, रोज़ कुछ अच्छा करते रहो, खुश रहो, सेफ रहो। बाय बाय। फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। छोटी चिड़िया और जादुई दाना। एक बार की बात है, एक हरा भरा और प्यारा सा जंगल था। उस जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। वो बहुत मेहनती थी और हमेशा खुश रहती थी। एक दिन चिड़िया को बहुत भूख लग गई। उसने इधर उधर देखा लेकिन उस कुछ भी खाने को नहीं मिला। तब अचानक चिड़िया ने ज़मीन पर एक चमकता हुआ दाना देखा। दाना बोला, मैं जादुई हूँ पर सिर्फ अच्छे दिल वालों के लिए। चिड़िया ने दाना खाने के बजाय सोचा, मैं इससे अपने दोस्तों के साथ बांटूंगी। जैसे ही चिड़िया ने दाना बांटा, पूरा जंगल खाने से भर गया। सब जानवर खुश हो गए और मिलकर खाने लगे। फिर जादुई दाना चमक कर गायब हो गया। चिड़िया मुस्कुराए और बोली, बांटने से खुशी बढ़ती है। और इस तरह जंगल फिर से खुशियों से भर गया। एक बार की बात है, सब्जी नगर नाम के गांव में एक आलू और एक टमाटर रहते थे। आलू थोड़ा गोल मटोल था और टमाटर लाल लाल चमकदार। दोनों रोज़ गार्डन में खेलते, गाते और हंसते थे। एक दिन अचानक पानी नहीं आया। सब सब्जियां परेशान हो गईं। आलू बोला, हम सब मिलकर काम करें। टमाटर ने आइडिया दिया, हम बादल को बुलाते हैं। सब सब्जियां मिलकर ज़ोर से गाने लगी, पानी आओ पानी आओ। और देखो, बादल आ गए और बारिश हो गई। सब खुश हो गए। और आलू बोला, मिलजुल कर काम करने से हर प्रॉब्लम सॉल्व होती है। आलू की शादी टमाटर से धूम मची है बाजार में। सारे बाराती आए रे सब्जियों के ही परिवार में। प्याज मामा ढोल बजाए, लहसुन चाचा नाच दिखाए, गाजर रानी लाल दुपट्टा मूली बोली, वाह क्या जोड़ा। आलू की शादी टमाटर से हंस रहे
साथ रे। भिंडी बैंगन ताली बजाए, मस्ती छाई पूरे गांव में। फूल गोभी बनी दुल्हन की सहेली, पत्ता गोभी बोले शादी है रंजीली। शिमला मिर्च है डीजे भाई, खीरा बोला ठंडक लाई। करेला थोड़ा मुंह बनाए, कद्दू हंस के उसको मनाए। शादी में सब खुश रहना, ये सब्जियों का कहना।